हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू लल्लन टेक। आज मैं आपको बताऊंगा कि आपके ओल्ड पुराने मोटर के हेडफोन को आप कैसे रिपेयर करें। इसका बैटरी बैकअप कम आ रहा है, इसमें पुराना वाला चार्जिंग जैक यूज़ हो रहा है। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि इसमें नया जैक कैसे रिप्लेस करें, नया जैक कैसे लगाएं। जो आजकल के एंड्रॉयड वाले नॉर्मल जैक चलते हैं वो वाला रिप्लेस करना बताऊँगा, और इसकी बैटरी चेंज करना बताऊँगा, और इसे कैसे खोलना है और इसको वापस कैसे प्रॉपर पैक करना है ये बताऊँगा। तो हम बताते हैं कैसे बैटरी इसकी चेंज करनी है और कैसे करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। पेज से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए इस बेल आइकन को प्रेस करें। ईयरफोन की वायर ले लीजिए। यहाँ पर आप इसके लॉक को सोल्डरिंग वायर से लगा लीजिए। रेड वाला प्लस, गोल्डन वाला माइनस। आप ऐसे चेक करके ये फाइनल कर सकते हैं कि आपने जो कनेक्शन लगाए हैं वो सही है कि नहीं है और प्लस माइनस कौन सा है। तो इसमें रेड वाला प्लस है मेरा, गोल्डन वाला माइनस। देखिए, अगर आपका प्रिंट उखड़ गया है तो आपको इसमें यहाँ पर एक पॉइंट दिया हुआ है जहाँ पर मैं चार्जिंग का प्लस पॉइंट लगा सकता हूँ। ग्राउंड में यहाँ इन पॉइंट्स में से किसी में भी लगा सकता हूँ। ये सैमसंग लेवल यू की बैटरी है। ये इसका बहुत ही अच्छा बैकअप होता है। मेरे पास एक डेड पड़ा था तो उसकी बैटरी ठीक थी तो मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ।
शायद आपको साउंड हल्की हल्की सुनाई दे रही हो। ये बिल्कुल परफेक्ट हो गया है और ये बिल्कुल परफेक्ट वर्क कर रहा है। ये आपका 4 से 5 घंटे ईज़िली बैकअप देगा, बल्कि उससे अबव देगा, क्योंकि हमने इसमें लेवल यू की बैटरी लगाई है और हमने इसका चार्जिंग जैक भी चेंज कर दिया है। सो आपका ये जो ईयरफोन है ये पूरी तरीके से रीस्टोर हो चुका है। सो गाइज़, आप चाहते हैं कि ऐसे ही हम और भी गैजेट्स रिपेयर करें और आपको दिखाएं कि कैसे उन्हें रिपेयर करना है, रीस्टोर करना है, तो उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हमारा पेज ज़रूर सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। आई रियली अप्रिशिएट योर टाइम।